हेलो फ्रेंड्स। अक्सर हमारी गाड़ियों में बरसात के सीज़न के बाद सस्पेंशन का काम गाड़ी में कराना पड़ता है। नॉर्मली गाड़ी में होता क्या है कि जब गाड़ी डूब के चलती है नीचे पानी में, तो पानी में डूबने की वजह से वॉल जॉइंट्स वगैरह या फिर बुश वगैरह होते हैं वो ख़राब होने लगते हैं। वो ख़राब होने की आवाज़ कैसी होती है कि ये देखिए, जब हम स्टीयरिंग को मूव करते हैं हल्का हल्का तो क्रिक नॉइस से आती है, यानी कि चरमराहट की आवाज़ आती है। हम उसको इग्नोर कर देते हैं। एक्चुअल में वो जो नॉइस है उसको इग्नोर नहीं करना है। अगर उस नॉइस का हम उसी समय इलाज करेंगे तो वो हमारे सस्पेंशन की लाइफ को और बढ़ा देगा, क्योंकि इसके जो बॉल जॉइंट्स वगैरह होते हैं ये आवाज़ बॉल जॉइंट्स की आती है या फिर टाई रॉड एंड होते हैं उनकी आती है। जब उनका ग्रीस खत्म हो जाता है और जब वो जाम होने लगते हैं, तो इस तरह की नॉइस करते हैं। और इस नॉइस को ख़त्म करने के लिए मैंने ये सिरिंज ली है और एक सिरिंज की मदद से इस नॉइस को भी ख़त्म करेंगे और उसकी लाइफ को भी एक्सटेंड करेंगे। तो उसको कैसे करेंगे, उसका वर्किंग क्या है, कैसे कैसे सारी चीज़ें समझाता हूँ। तो ये देखिए, इस तरह से होता है बॉल जॉइंट। ये एक्चुअल में टाई रॉड एंड है, यानी स्टीयरिंग का एंड है। सेम यही प्रोस्पेक्टस उसका भी रहता है, जस्ट उसको उल्टा करके लगा होगा। इस तरह से ये लगा होगा। अब ये इस तरह से मूव करता है पूरा, जैसे जैसे हम स्टीयरिंग को मूव करते हैं। और ये रबड़ से ढका हुआ रहता है। रबड़ को जब हमने काटा तो अंदर देखिए होता क्या है, इस तरह की एक बॉल होती है, इसको बोलते हैं बॉल जॉइंट। तो ये बॉल जो है अंदर बिल्कुल फिक्स चलती है, टाइट। और जब इसका सबसे पहले स्टेज में क्या होता है, इसका लुब्रिकेंट खत्म होता है। लुब्रिकेंट खत्म होने के बाद ऐसे ऐसे चलता रहता है, फिर ये घिसता है। घिसने के बाद ये पूरा लूज हो जाता है, और लूज होगा तो फिर खड़खड़ की नॉइस गाड़ी में आने लग जाएगी, यानी कि फिर ये लूज हो जाएगा और फिर ये खराब हो जाएगा। फिर इसको हमको जरूरत पड़ेगी रिप्लेस करने की। और फिर इसको रिप्लेस क्या करेंगे, फिर जब खोलेंगे तो फिर पूरा सस्पेंशन ही हमको कराना पड़ता है। अक्सर मैकेनिक बोलते हैं कि नहीं जी पूरा सस्पेंशन होगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें ध्यान देने की है। तो चलिए गाड़ी में चलते हैं, दिखाता हूँ। ये देखिए, स्टीयरिंग को पहले मैंने पूरा एक तरफ पूरा घुमा दिया है ताकि इससे यहाँ से एक्सेस मिल सके। अब सबसे पहले देखिए नीचे क्या है, ये नीचे लगा हुआ है वॉल जॉइंट, यानी लोअर वॉल जॉइंट। ये उल्टा लगा हुआ होता है और इसके लिए बहुत फायदेमंद है। और जो नॉइस है अक्सर वो इस नॉइस इसी की आती है। ये नॉइस हो गया, या फिर ये पीछे वाला बुश हो गया, इसकी नॉइस होती है। तो इसके लिए हमने ये सिरिंज ली। सिरिंज 5 ml सिरिंज किसी भी मेडिकल से मिल सकती है, 4-5 रुपये में मिल जाती है। और इसमें मैंने क्या किया कि इसमें मैं थोड़ा सा लूँगा अभी इंजन ऑयल। बहुत सारी चीज़ें ऐसे DIY होती हैं जो कि अगर हम उसको करें तो करने से क्या होता है, हमारी गाड़ी के यानी कि गाड़ी का परफॉर्मेंस अच्छा होता है और उसकी लाइफ भी बढ़ जाती है। लेकिन उन सारे कामों को कोई रिकमेंड नहीं करता, ना ही एजेंसी में आपको बताएंगे, ना ही वर्कशॉप पे बताएगा, या फिर कोई मैकेनिक भी नहीं बताएगा। क्यों? क्योंकि उनको बताने में कुछ बेनिफिट ऐसा है नहीं। गाड़ी आपकी है, आपको देखना है कि उसके साथ आप क्या कर सकते हैं। तो देखिए, अभी मैंने इसमें इंजन ऑयल लिया और इंजन ऑयल लेने के बाद सिरिंज इसके आगे लगाएंगे, यानी कि जो इसकी निडल होती है वो निडल इसके आगे फिट करेंगे। निडल इसकी क्या है, बहुत बारीक है, बहुत पतली निडल है। तो यानी कि अगर इसको हम इंजेक्ट करेंगे रबर में तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। रबर हमारी ख़राब भी नहीं होगी, रबर वैसी के वैसी बनी रहेगी, क्योंकि रबर होता है उसका एक प्रोटेक्शन, यानी कि उस बॉल का प्रोटेक्शन होता है, उसके अंदर डस्ट वगैरह ये सारी चीज़ों को नहीं जाने देता। तो ये देखिए, यहाँ से हमने इसको इंजेक्ट किया इस तरह से। अब इसको धीरे धीरे डालना शुरू करेंगे। इंजन ऑयल क्या होता है कि थोड़ा हार्ड है तो लगेगा आपको थोड़ी सी ताकत लग रही है, लेकिन उसको धीरे धीरे प्रेस करेंगे तो वो उसमें आराम से चला जाएगा। और क्या होता है, दूसरी चीज़, कभी कभी ये रबड़ बाहर की ख़राब हो जाती है। ये जब रबड़ ख़राब हो जाती है तो फिर इसके अंदर डस्ट वगैरह जाते हैं या फिर पानी जाएगा, तो ये वॉल जॉइंट की लाइफ को कम कर देता है। ये वॉल जॉइंट की लाइफ कम हो जाएगी, आवाज़ आएगी आपकी गाड़ी से, नॉइस आने लगेगी। जब आप जाएंगे इसको चेक कराने के लिए तो मैकेनिक आपको बोलेगा जी इसका सस्पेंशन गया। सस्पेंशन गया मतलब कि पूरा सस्पेंशन वो खोलेगा और सारी चीज़ें एक एक करके सारी चीज़ें चेंज कर देगा। लेकिन वो जो नॉइस थी, वो नॉइस आपके सिर्फ एक पार्ट की वजह से थी, तो आपको एक पार्ट की वजह से ये सारा खर्चा सहना पड़ा। और सेम इसी तरह से ये साइड वाले बुश में भी डाल देंगे, यानी कि ये जो बुश दिख रहा है हमको यहाँ पे भी डाल देंगे, और नीचे के जहाँ भी कहीं बुश दिखते हैं। वैसे ऐसा कुछ है नहीं, लोअर वॉल जॉइंट होता है, ये मेन होता है, ये इससे बहुत इफेक्टिवली काम करता है क्योंकि ये उल्टा लगा हुआ होता है। जब हम इस पर इंजेक्ट करेंगे ऑयल तो ऑयल सीधे इसके अंदर जाएगा, इसके बॉल पे पहुंचेगा। और जो मैक्सिमम खराबी आती है वो पहले लोअर वॉल जॉइंट की ही आती है, यानी कि यही जो जॉइंट है जल्दी खराब होता है और पहले नॉइस करना यही शुरू करता है। तो ये थोड़े थोड़े छोटे छोटे DIY हैं। ये DIY अगर हम करेंगे तो अपने बहुत सारे पैसे हम बचा सकते हैं, और पैसे तो बचाएंगे, साथ में बहुत सारा टाइम जो हम लोग मैकेनिक के पास जाके वेस्ट करते हैं वहाँ पे लाइन लगा के। तो ये हमने इसमें इंजेक्ट कर दिया और इसी तरह से दोनों साइड के व्हील में हमने कर लेना है। तो अभी चलेंगे गाड़ी में और गाड़ी में एक बार चेक करेंगे कि ये नॉइस गई या नहीं गई।
ये नॉइस तो सिंपल चली ही जानी है क्योंकि वहाँ पे लुब्रिकेंट हो गया और वो ड्राई हो चुका था, क्योंकि वो ड्राई होने की वजह से नॉइस थी। और वो नॉइस देखिए हमने अभी स्विच लगाया है, स्विच लगा के इसको घुमाया और घुमा के स्मूथ घूम रहा है, यानी कि पहले से स्मूथ हो गया। वो जो नॉइस थी, चरमराहट की जो नॉइस आ रही थी हल्की हल्की, वो अब जा चुकी है। और इसको डाल लेने से हुआ क्या कि हमारे जो वॉल जॉइंट की थी वो लाइफ थोड़ी सी और उसकी एक्सटेंड हो गई, यानी कि उसको अगर पहले भी खराब हो, अभी वो 1 महीने के अंदर अगर खराब होना था तो वो अब आपके 2 महीने 3 महीने के बाद ही खराब होगा। तो मैं कोशिश करता हूँ कि अच्छी से अच्छी नॉलेज आपके साथ शेयर करूँ। तो वीडियो को कीजिए लाइक, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको टाइम पे मिलती रहें।